हेलो फ्रेंड, मैं हूं डॉक्टर जाहिद अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर अली लोक सेवा यूट्यूब चैनल से। आज हमारे बीच में एक पेशेंट है जो प्रॉब्लम था इनको कि डायग्नोस नहीं हो रहा था। बहुत जगह बताए, स्पाइन से रिलेटेड ऑर्थोपेडिक के पास भी गए, उसके बाद गैस्ट्रोलॉजिस्ट के पास भी गए। ऐसा बहुत जगह जाकर आने के बाद हमारे पास आए। उनके 3 दिन होने के बाद आज उनका रिव्यू ले रहे हैं हम। क्या नाम है सर आपका? परमेश्वर रामचंद्र सिंधे। क्या प्रॉब्लम था आपको? ये हड्डी में चमक निकलती थी राइट से, अच्छा, तो अभी एकदम रिलैक्स हो गई है बच्ची। तो कितने टाइम में आपको रिलैक्स हुआ? 3 दिन में हुआ। 3 दिन में। 2 तो दिन में अच्छा हुआ समझो, अभी अच्छा। 11 दिन है। तो आप जो ये ट्रीटमेंट के लिए बहुत जगह जाकर आए, हाँ, तो कहीं ऐसा उसका तपासनी नहीं हो रही थी कि आपको एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है? नहीं हो रहा नहीं था, वो खाली गोलियाँ खाया तक हो रहा था, अभी खत्म हो जा रहा था। और जब अच्छा, रात में आपको नींद आती थी क्या इसकी वजह से? नहीं नींद भी नहीं करोड़ आती? बदलना पड़ती थी घड़ी घड़ी, अच्छा, तकलीफ होती थी, वो चमक निकलती थी अंदर से। तो अभी आपको नींद वो आ रही हाँ कैसी? पेश अच्छा है, और तकलीफ में अभी तकलीफ 100% कम हो गया? हाँ, कम हो। अच्छा, तो आपको हमारा ट्रीटमेंट कैसा लगा? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बेस्ट है। तो हमारा जो है ट्रीटमेंट, तो आपको ये ट्रीटमेंट जो था, आपको ये ऐसा ट्रीटमेंट कहीं दूसरी तरफ मिला था क्या? नहीं ऐसा नहीं मिला था, नहीं, प्रॉपर डायग्नोस नहीं हो रहा था? हाँ, नहीं हो रहा। क्या क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं? समझ में नहीं आ रहा था ना, वो हाँ। तकलीफ हो रही थी खाली। तो आप हर जगह जाकर आए थे? हाँ, सोनोग्राफी निकाले, सोनोग्राफी में निकाले जी? हाँ, उसमें भी कुछ नहीं हुआ, गैस से बोले खाली खत्म हो गया। तो आप बाकी खाए तकलीफ चालू। अच्छा, बाकी लोगों को आप क्या बोलना चाहेंगे? क्या है, बहुत अच्छा है ये। हाँ, अच्छा ट्रीटमेंट है। हाँ, ट्रीटमेंट अच्छा है, सुविधा अच्छी है। अच्छा, तो आपका वीडियो बनाने के लिए थैंक यू, धन्यवाद। और